तुमने भी कभी सोचा है कि चिड़िया हमेशा भी शेप में क्यों उड़ती है? मतलब सीधा सीधा भी उड़ सकती है ना, ये भी शेप क्यों? इसके पीछे बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है। देखो, जब चिड़ियों का झुंड आसमान में उड़ता है तो आगे का एक चिड़िया जो रहता है वो हवा को काटते रहता है ताकि ऊपर उठने वाला प्रेशर ज्यादा से ज्यादा बॉडी में लगे, और इसी भी शेप के कारण पीछे वाले बर्ड्स को कम एनर्जी और लंबी सफर तय करने में आसानी होती है। इस फेनोमेना को कहते हैं इसी नॉल फॉर्मेशन। और हाँ, तुम लोग मेरे इंस्टाग्राम के पेज पर आ जाओ, वहाँ मुलाकात जरूर होगी।